दे दे यार, दे दिया दे दिया दे दिया दे दिया दे दिया। चेकिंग करनी है, सामान तो नहीं चेक करेंगे मेरा सामान वो असला। ब्रेकफास्ट हमने ऑर्डर किया था और इडली और सांभर आ गया है, बट इसके साथ यहाँ पे डिस्पोजेबल नहीं मिलते। और भाई लेके आया है, इसको अभी कर रहे हैं जी पे। भाई बताओ यार खाएंगे कैसे हम इसे। तो भाई जो ब्रेकफास्ट आया था देखो कैसे पैक होके आया है, एक अलग ही तरीका है। ये तो पहली बार देखा है मैंने, पहली बार। देखो कैसे है। एक्चुअली क्या है, यहाँ पे डिस्पोजेबल भी बैन है, कुछ मिलता ही नहीं है। प्लास्टिक वगैरह तो बिल्कुल ना के बराबर है। पत्ते में इडली पैक होके आई है और प्लेट में सांभर चटनी डाल सकते हैं बस। तो भाई यहाँ चल रही है चाय, बाकी सब रेडी हो गए हैं। भाई आ गए पग और कुलदीप भी अभी रेडी। और तो बैग भी गाड़ी में रख के आ गए, हमारे रखे हुए हैं यहाँ पे। भाई की बस पग बन जाए फिर निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि आज हमने। और भाई इधर देखो फुल जोर लगाया जा रहा है। जिस होटल में हम रुके हुए थे यार फुल आ गया मज़ा। और जो होटल में केयर टेकर है, भाई क्या नाम है आपका? मनोज। नहीं कोई बात नहीं, नाम बताइए ना। मनोज नाम है भाई का। कोई भी आएगा ना यहाँ पे, इस भाई से जरूर मिलना। मनोज नाम है भाई। मनोज नाम है। मनोज फुल नेम मनोज कुमार, सरनेम कुमार है। बहुत ही बढ़िया सर्विस दी है यार, घर वाली फीलिंग दी है इन्होंने। ऐसा लग नहीं रहा था हम होटल में रुके हैं। एक एक चीज़ इसने भाई ने 5 मिनट में ला के दी है। एक एक चीज़, चाहे वो टोवल हो, चाहे वो हमारा ब्रेकफास्ट हो, चाहे वो हमारा डिनर हो, चाहे वो हमारी चाय। टॉक करनी पड़ेगी आपको, चिट चाट जो करनी पड़ेगी इंग्लिश में। बाकी ठीक है। यहाँ से रोड खत्म है, ये रोड ही खत्म है। ये प्रॉपर्टी ऐसी ही रोड खत्म है। दिखा दें इनको भी रोड खत्म है। यस है ना। सब्सक्राइब देख लो भाई कुछ कह रहा है, दोबारा बताना भाई क्या बोलेगी। रिपीट। सब्सक्राइब कर लो, लाइक एंड शेयर वीडियो सब कुछ कर लो। मेहनत होती है यार बहुत ज़्यादा। ठीक है अभी आपको बाहर दिखाते हैं कि रोड एंड हो गई है। मैं आपको कोरियर सर्विस सब चलता है। बाकी ना ऑटो पीछे खड़ा था, मैंने देख लेता। सिंगल बंदे जाना होता है ना तो ऑटो वैसे कर लेते हैं, पर्सनल ऑटो कर लेते हैं, वो भी मिल जाते हैं। ये यहाँ की ट्रैफिक पुलिस खुद फोन पे लगी है, कंट्रोल क्या करेगी, करने लगी। चलो सुन लिया लग रहा है इसने हमारी बात। यहाँ पे एक ही चीज नॉर्मल है, दे दे यार, दे दिया दे दिया दे दिया दे दिया दे दिया। चेकिंग करनी है, सामान तो नहीं चेक करेंगे मेरा सामान वो असला। तो भाई अभी पीछे हो गया था बहुत कॉमेडी वाला सीन। सामने था चेक पोस्ट, 2 पुलिस वाले खड़े थे, हाथ दे रहे थे रुकने के लिए। और हम तीनों ने क्या किया, कैमरे ऑन कर लिए। वो देखने के बाद उन्होंने कह रहा जाओ जाओ यूट्यूबर जाओ। वो हिल गए और यहाँ हंसी नहीं रुक रही थी। नहीं वो वाला टोल नहीं कह रहा मैं, साइड में ये साइड में जंगल है ना पूरा। जैसे आप पहाड़ों में चार्जेस वसूलते हैं बस। हाँ चार्जेस लेते हैं, किसी भी चीज के लगा के आप ले लो। आंध्र कह रहा हूँ। ले आओ चेंज ले आओ। वही आ गया। दिख रहा है पूरा समुंदर और इस साइड भी समुंदर और बीच में चल रहे हैं हम। क्या खूबसूरत नजारा यार। तो भाई इधर आके ना हवा इतनी तेज चल रही है, देखिए राइट से हवा चल रही है तो देखो भाव कितना तेज है पानी का। और जो इधर लेफ्ट में है समुद्र में बिल्कुल भी भाव नहीं है, क्योंकि हवा उस साइड लेके जा रही है उसको। और भाई शांति, गर्म इस साइड लग रहा है गर्म है, इस साइड लग रहा है ठंडा, क्योंकि हवा आ रही है अलग ही। भाई चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर लेना लाइक, तभी आएगा ड्रोन शॉट देखने में मज़ा। और पॉपकॉर्न अपने साथ में ले आना खाने के लिए, तभी तो मज़ा आएगा ना। खाली सूखा सूखा बैठ के देखोगे क्या मज़ा आएगा। भाई यहाँ तेज हवा के मजे लेते हुए चल रहा है फुल। देखो फोटो शूट चल रहा है, मीत भाई ले रहे हैं फोटो, कुलदीप भाई बैठे गाड़ी पे और खड़े हैं। ये देखो ये आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, पहली थार है दिल्ली से जो यहाँ तक आई है 2022 में। और जैसा मैंने आपको बताया था कि अपनी ये पहली थार है जो यहाँ पे आई हुई है।
मे भी जहाँ तक हमें लगता है। और लोग यहाँ पे थार के साथ ना फोटो शूट करा रहे हैं, देखो ये देखो। लगेगा नहीं क्योंकि नेटवर्क नहीं है और चार्ज भी करना है, फोन भी चार्ज करना है। मजा आ गया यार वैसे यहाँ के। यहाँ से कैसा एक्सपीरियंस रहा? किलोमीटर बहुत मजेदार। टोटल किलोमीटर यहाँ का था हमारा जो सफर था की जो ट्रिप थी ना वो कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे 3617 किलोमीटर पे। और अब यहाँ से हम जा रहे हैं सीधा घर के लिए। इतने मजेदार ट्रिप थी ना कि पता ही नहीं चला टाइम का कि 7 से 8 या 9 दिन भी हो गए हैं घर से बाहर निकले हुए। तो अब निकलते हैं यहाँ से घर के लिए।